10 today we'll start with the electrolysis of acidified water. We'll see this example by using platinum electrodes, right? So it is also one of the example of electrolysis which you can see. You know that normal generally jo water hota hai, distilled water or the pure waters, they are bad conductor of electricity and they do not conduct electricity, you know, because they do not have free ions in them. So what we do, we generally add small amount of acid to it, basically dilute sulfuric acid to it, and then we see the conduction of electricity through it. So I am showing you the diagram first of all. Now you can focus on this diagram. This is the diagram of electrolysis of acidified water. So we are taking the water over here and it contains small amount of sulfuric acid, and you can see it's a very different arrangement of diagram for electrolysis process. And these are the, you can see, electrodes. Both the electrodes are there. This is anode and this is cathode. Anode is also made up of platinum foil, and cathode is also made up of platinum foil. Anode is connected to the positive terminal of the battery and cathode is connected to the negative terminal of the battery. Key is being placed over here. Now what will be the outcome, how we can see, or what things are required, that is important. First of the important point is that these two electrodes, the platinum foil electrodes which is acting as the anode as well as the cathode, they both are inert electrodes. Okay, we have seen the nature of electrodes mein. So both these electrodes are inert electrodes. Over here in this, the liquid which blue you are seeing, it contains water and it contains a small amount of acid, that is sulfuric acid. Okay, now you know that initially the temperature, what is the temperature? You are seeing that nothing, no heating, no other thing is being applied over here. So temperature is ordinary temperature over here. Current you have to maintain, that every time we are, most of the electrolysis process which we are seeing in class 10, the current that is being supplied to it is about 3 ampere. Right, so 3 ampere is being used. Now there are few things which we have to notice about that, what is the electrode reaction that will take place, what is the reaction that takes place at cathode, what is the reaction that will take place at anode. So that is the point. But there are certain important things which you have to remember in this while studying the electrolysis of acidified water using platinum electrodes. Now the point arises, over here you are using water that has been acidified with an acid, and that is dilute sulfuric acid. So two things arises. पहली चीज़ है, जो water आपने लिया है, आप water को खाली plain water क्यों नहीं ले रहे? Why you are not using the pure water? We are not using the pure water because you know that water is a non-electrolyte. It do not conducts electricity because it do not contains ions. It contains molecules. That is one of the question of reasoning that can be asked in your board examination. So that is the point. Now the pure water is containing the molecules and it's not going for electrolysis. That's why we add a small amount of acid, that is sulfuric acid. So sulfuric acid jo hum dalte hain, small amount dalte hain, trace of sulfuric acid dalte hain, aur सल्फ्यूरिक एसिड भी जो डालेंगे वो आप डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डालेंगे. ठीक है, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड आपने यूज़ करना है, तब ये जो वाटर होता है वो क्या हो जाएगा, वो डिसोसिएट हो जाएगा. देखो वो भी मैं तुम्हें दिखाऊंगी कि कैसे वो डिसोसिएट होएगा, दैट इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. देखो एसिड इसमें जो वाटर डला हुआ है, जो वाटर है वो साथ में एसिड के साथ डला है, और एसिड क्या है, डाइल्यूट एसिड है. दीज थिंग्स यू हैव टू कीप इन माइंड. ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है, और ये दोनों चीज़ें क्या एक्ट करेंगे एज इलेक्ट्रोलाइट. अब यहाँ पे पॉइंट है कि हमने डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड ही क्यों चूज़ करा, वाई वी आर नॉट यूजिंग सम अदर एसिड, जैसे कि हमने ना नाइट्रिक एसिड यूज़ कर लेते, है ना. डाइल्यूट एसिड इज प्रिफर टू इंस्टेड ऑफ नाइट्रिक एसिड. एक्चुअली देखो नाइट्रिक एसिड यहाँ पे इसीलिए यूज़ करेंगे क्योंकि नाइट्रिक एसिड जो होता है वो वॉलेटाइल इन नेचर होता है. देखो वॉलेटाइल का मतलब समझो, दो वर्ड्स आते हैं, एक वॉलेटाइल और एक नॉन वॉलेटाइल, और आई एम टेलिंग यू द पॉइंट. ठीक है, तो सो वी आर पॉइंटिंग ऑन द वॉलेटाइल एसिड. जो हमने डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड लिया है वो कैसा है, और वॉलेटाइल एसिड कौन सा है. ठीक है ना, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड जो है वो नॉन वॉलेटाइल है. ठीक है,
और नाइट्रिक एसिड जो होता है, डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड जो है वो वॉलेटाइल एसिड. तो यहाँ पे जो हम वाटर में एसिड वी आर एडिंग दैट इज़ डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, दैट इज़ नॉन वॉलेटाइल इन नेचर. वी आर नॉट प्रेफरिंग नाइट्रिक एसिड क्योंकि वॉलेटाइल का मतलब होता है ये एसिड जो है वो डिकम्पोज हो जाएगा, मतलब ये ब्रेक डाउन हो जाएगा. और जब ये ब्रेक होगा, जब आप टेम्परेचर अप्लाई करोगे इसमें या इलेक्ट्रिसिटी अप्लाई करोगे, तो वॉलेटाइल होने की वजह से ये एसिड क्या है, डिकम्पोज हो जाएगा और ब्रेक हो जाएगा और ये हमें नाइट्रेट आयन्स दे देगा. ठीक है, नाइट्रेट आयन्स. जबकि सल्फ्यूरिक एसिड में जो आयन्स आपके मिलते भी हैं तो वो डिकम्प एसिड जो है वो डिकम्पोजिशन पे नहीं जाता है. ठीक है, इसीलिए हम थोड़ा सा नाइट्रिक एसिड को ना प्रेफर करके हम सल्फ्यूरिक एसिड को प्रेफर करते हैं. ठीक, नाउ द पॉइंट इज़ दैट करंट, करंट जो हमने सप्लाई करा है 3 एम्पियर का करंट सप्लाई करा है, ये हमें काफ़ी लॉन्ग टाइम तक अप्लाई करना पड़ता है करंट को. जो 3 एम्पियर करंट यू आर सप्लाइंग, इट शुड बी पास फॉर अ प्रोलॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. वो इसीलिए होता है ताकि जो भी, क्योंकि देखो ये वाटर है, ठीक है, वाटर है, वाटर में अगर आप केस देखेंगे तो आपके पास दो गैसेस मिलती हैं, एक हाइड्रोजन गैस और एक ऑक्सीजन गैस. सो व्हेन यू आर अप्लाइंग करंट फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम यू आर गेटिंग दीज टू गैसेस. तो ये गैसेस का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो प्रॉपर हो सके, है ना, एक्यूरेट गैसेस निकल सकें, ठीक है, एंड सैचुरेशन ऑफ गैसेस हो सके इन द इलेक्ट्रोलाइट, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. दैट वाई वी सप्लाई द करंट फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. ठीक है, नाउ द पॉइंट अराइजेज अबाउट द मेन रिएक्शन पार्ट्स, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. दीज आर द स्मॉल थिंग्स विच वी हैव स्टडीड अबाउट द डिटेलिंग ऑफ थिंग्स. नाउ वी हैव टू फोकस ऑन द अबाउट द रिएक्शंस एंड दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, एंड दैट इज़ इलेक्ट्रोड रिएक्शन. सो इलेक्ट्रोड reaction we'll see, or the reactions that are taking place at anode and cathode. But before that we have to see that we are using the acid and that acid is sulfuric acid, hai na, sulfuric acid or water hum use kar rahe hain. तो उनकी भी ब्रेकिंग हमें पता होनी चाहिए कि जब वो आप उनको डिसोल्यूशन में, डिसोसिएशन में जाएंगे, तो सल्फ्यूरिक एसिड अपने रिस्पेक्टिव आयंस में ब्रेक हो जाएगा. ठीक है, बैलेंसिंग यू शुड नो. नाउ दिस इज़ अ हाई टाइम दैट यू शुड नो हाउ टू ब्रेक एंड हाउ टू पुट द बैलेंसिंग ऑफ इट, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. राइट, इन वाटर, वाटर कंटेन्स एच आयन्स प्लस ओ एच आयन्स, राइट. सो दीज आर द, नाउ वॉट इज़ द केस, जो तो आपका इलेक्ट्रोलाइट आपने कंटेनर है उसमें कितने आयन्स, ये सारे आयन्स प्रेजेंट होंगे, एच आयन्स, हाइड्रोजन, कौन कौन से आयन्स हैं सारे, हाइड्रोजन आयन, दिस इज़ द सल्फेट आयन एंड दिस इज़ योर हाइड्रोक्साइल आयन. सो दीज आर द आयन्स विच यू आर गेटिंग इन योर सोल्यूशन. जो कंटेनर है उसमें ये सारे आयन्स आपके पास हो रहे हैं. ठीक है, अब वाटर भी क्या हो गया, वाटर भी पहले जो प्योर वाटर था वो नहीं ब्रेक कर रहा था, आयन्स नहीं दे रहा था, लेकिन जैसे ही आपने व्हेन यू ऐड डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड इट्स गिव यू एन आयन. नाउ लेट्स फोकस ऑन द रिएक्शंस एट इलेक्ट्रोड्स और रिएक्शन एट एनोड्स, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो दैट पार्ट वील फोकस ऑन इट. सो व्हेन वी आर फोकसिंग ऑन द रिएक्शन पार्ट्स, reaction at cathode, let's focus. ठीक है, cathode is what, it is negatively charged, cathode is a negatively charged electrode, that we know. So इन दोनों में देखो नेगेटिव है, यानी यहाँ पॉजिटिव कितने हैं, हाइड्रोजन ही है, तो कोई इशू नहीं है. सिर्फ कौन माइग्रेट करेगा इसकी तरफ, हाइड्रोजन आयन ही माइग्रेट करेगा. तो ये माइग्रेट यहाँ करेगा और डिस्चार्ज भी कैथोड पे होगा, तो ये आपको इंपॉर्टेंट है. तो एच आयन्स जो हैं वो आपके कैथोड पे जाएंगे. अब ये देखो पॉजिटिव है, इस पर पॉजिटिव मींस इसके पास 1 इलेक्ट्रॉन लेस है, तो आपको क्या करना है, 1 इलेक्ट्रॉन इसे दे देना, यही हम करते आ रहे हैं. तो ये आपको H बना देगा. ठीक है, अब H जो है वो फिर H से कंबाइन करेगा, H2 बना लेगा. देखो बेटा यहाँ पे वन थिंग यू हैव टू फोकस ऑन दिस पॉइंट दैट यू शुड नो, नाउ यू आर अ बिग चाइल्ड एंड यू शुड नो दैट वॉट एटम्स विल कम्बाइंड एंड वॉट दे विल गिव. अब हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन गैस मिलेगी, क्लोरीन है तो क्लोरीन गैस बनेगी, Br अगर होता तो Br2 बनता, I है तो I2 बनेगा. ये जो स्मॉल थिंग्स हैं दैट यू शुड नो, आई राइट डाउन अ टेबल फॉर यू एंड सो दैट यू कैन वेन एवर दीज थिंग्स कम्स फॉर योर फ्यूचर और सम अदर चैप्टर्स देन यू कैन अंडरस्टैंड दैट वॉट थिंग्स कैन बी ऑब्टेन. सो दैट इज़ पॉइंट, दिस इज़ द पॉइंट. बट स्टिल वन मोर थिंग इज़ इम्पॉर्टेंट. अब तुम तो सोचोगे ये हो गया, ये हो गया हमारा काम ख़त्म, लेकिन ऐसा नहीं है. अगर हम, मैं यहाँ नोट आपको एक दे रही हूँ, वाटर है, आपने बचपन से सीखा होगा वाटर जो है वो गैस से बनता है, हाइड्रोजन गैस एंड ऑक्सीजन गैस, एंड दीज टू गैसेज आर इन अ प्रॉपर रेशियो. बचपन से हमें सिखाया जाता है 2:1,
2:1 ratio is being generated for the formation of the water. अगर आपको पानी बनाना है तो आपके पास जो हाइड्रोजन ऑक्सीजन गैस का रेशियो है वो 2:1 यानी टू मॉलिक्यूल्स हाइड्रोजन के होने चाहिए एंड 1 मॉलिक्यूल ऑक्सीजन. यहाँ पे जो आपका बना है, क्योंकि मैं इसीलिए ये बात आपको यहाँ नोट के तौर पे बता रही हूँ ताकि जब मैं यहाँ पे 2 लिखूँ तो आप कन्फ्यूज्ड मत हो कि मैम ने 2 क्यों लिख दिया. ठीक है, क्योंकि ये जो है ये तो आपका ये कंडीशन है कि H प्लस प्लस 1 इलेक्ट्रॉन्स ने लिया एंड गिव्स यू अ न्यूट्रल एटम ऑफ हाइड्रोजन एंड दिस एच एंड एच कम्बाइन टूगेदर एच टू गैस. बट आई विल राइट डाउन 2 ओवर ईयर. नाउ यू आर गेटिंग वाई आई एम राइटिंग 2 ओवर ईयर, क्योंकि वाटर का जो फॉर्मेशन है, जो इन गैसेस का रेशियो होता है वो 2:1 होता है. 2 पार्ट्स फॉर हाइड्रोजन एंड 1 पार्ट फ्रॉम ऑक्सीजन. दिस यू कैन सी यू हैव स्टडीड इन क्लास 8 ऑल्सो एंड 9th ऑल्सो. सो दैट इज इंपॉर्टेंट सिनेरियो व्हेन यू आर मेकिंग द वाटर. दीज 2 गैसेज शुड कम्बाइंड इन दिस रेशियो 2:1 बाय वॉल्यूम. That is also important. It is not by weight but by volume. That is very important part. इसीलिए हमने यहाँ 2 लगाया. अब जब ये 2 लगाया तो अब हम इन सब चीज़ों को बैलेंस करेंगे. कैसे बैलेंस करेंगे? This is 2, so you put 2 over here, 2 over here, right? Now this should be also balanced. How many hydrogens are there? 2 plus 2 is how much? 4. ठीक है, तो अब हम यहाँ ऊपर किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? 4 से. जब आप 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी 4 इलेक्ट्रॉन्स हो जाएगा, ये भी 4 हो जाएगा. नाउ दिस पार्ट इज़ क्लियर टू यू दैट व्हाट टाइप ऑफ रिएक्शन इज टेकिंग प्लेस एट कैथोड. नाउ वील फोकस ऑन द एनोड पार्ट ऑल्सो. नाउ चिल्ड्रन फोकस ऑन द रिएक्शंस एट एनोड. एनोड पे अगर आप फोकस करेंगे तो आपके पास देखो वहाँ पे जो आयंस थे, मैं दोबारा से लिख दे रही हूँ, जो आयंस एनोड क्या है, पॉजिटिवली है तो नेगेटिव वाले आएंगे और नेगेटिव में अगर आपको याद होगा ये 2 आयंस थे. ठीक है, अब यहाँ पे आप फॉलो अप करेंगे इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ को. यू विल बिकॉज यहाँ पे आपको देखना है ना कौन कहाँ डिस्चार्ज होगा, हु विल बी माइग्रेटेड टुवर्ड्स विच साइड. देखो माइग्रेशन तो दोनों का होगा, ये हम पहले ही देख चुके हैं. सल्फेट आयंस एंड हाइड्रोक्साइड आयन बोथ विल माइग्रेट टुवर्ड्स एनोड. दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. इसमें कोई इफ एंड बट नहीं है, दोनों ही मूवमेंट वहीं करेंगे एनोड के बाद, क्योंकि एनोड क्या है, पॉजिटिव है, दोनों नेगेटिव, दोनों उसके पास जाएंगे. इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, चाहे यहाँ 3 आयंस रहें, 2 आयंस रहें, 4 आयंस रहें, वॉट एवर द आयंस आर दे विल माइग्रेट टुवर्ड्स एनोड बिकॉज एनोड इज पॉजिटिव एंड दे आर नेगेटिव. बट द पॉइंट अराइजेज अबाउट द डिस्चार्ज फैक्टर. डिस्चार्ज इज वेरी इंपॉर्टेंट. देन यू हैव टू फोकस ऑन द बेसिस ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज. इन दोनों में लोअर पोजिशन में कौन है, अब तो याद होना चाहिए, ये है. सो OH आयन इज लोअर इन द, ये क्वेश्चन है रीजनिंग के, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज. दिस इज द पॉइंट. तो अब हमें क्लियर हो गया, मूवमेंट दोनों का होगा, माइग्रेशन दोनों का होगा एनोड की तरफ, लेकिन डिस्चार्ज OH आयन होगा. क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में वो छोटी पोजिशन में है सल्फेट से. ठीक है, सल्फेट टॉप मोस्ट में आ रहा है, ये नीचे आ रहा है, तो ये माइग्रेट करेगा. नाउ लेट्स फोकस ऑन इट. नाउ OH आयन्स, ठीक है, नेगेटिव है तो आप एक इलेक्ट्रॉन माइनस करोगे. जो माइनस लगा, जो चार्ज लगा तो वैसे ही उतने इलेक्ट्रॉन माइनस कर दिया करो. 1 है तो 1 इलेक्ट्रॉन माइनस कर दिया, तो ये आपको क्या करेगा, OH देगा. अब ये OH जो है ये कंबाइंड करेगा और आपको वाटर बना लेगा और साथ में ऑक्सीजन. देखो ये तो इंपॉर्टेंट है, दूसरी गैस जो रिलीज होगी वो ऑक्सीजन होगी, वाटर नहीं होगा. ठीक है ना, वाटर तो जो बनेगा वो नीचे ही कंटेनर है उसी में आ जाएगा, तो ऑक्सीजन गैस बनेगी. लेकिन क्योंकि हाइड्रोजन है तो इसका भी तो कुछ होगा. H2 यहाँ बनेगी नहीं, क्योंकि H2 इज़ ऑलरेडी फॉर्म. आप गलती से यहाँ ये मत बना दीजिएगा, दिस इज़ रॉन्ग. ठीक है, ये नहीं बनेगा क्योंकि हाइड्रोजन इज़ ऑलरेडी फॉर्मड एट कैथोड एंड इट इज़ अ ये जो है ये पॉजिटिव था, तो पॉजिटिव वाली जगह में जनरेट नहीं करेगा. ठीक है, तो ये चीज़ आप नहीं बनाओगे कि बैलेंस करने के लिए आपने H2 प्लस O2 कर दिया. आपको पता होना चाहिए OH के केस में वाटर बनता है और ऑक्सीजन, ये सब याद करने वाली चीज़ है. ठीक है, नाउ यू कैन बैलेंस. नाउ द बैलेंसिंग इज पुट 2 ओवर हियर, क्योंकि बैलेंसिंग करना है, इवन तो करना पड़ेगा ना ऑड के फॉर्म में. नाउ 2 इज बीन देयर, 2 इज़ अ 4, एवरी टाइम 4 यहाँ आपने बैलेंस कर दिया. अब ये 4 है तो ऊपर वाला भी तो बैलेंस करेंगे आप, तो ये भी क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई करिए आप 4 से. सो दिस वे यू कैन गो फॉर योर रिएक्शन. ठीक है, मैं दोबारा से बता दे रही हूँ कि ये इसका फॉर्मेशन में वाटर बनेगा और ऑक्सीजन बनेगा. बैलेंसिंग देखो, हाइड्रोजन के ये 1, 2, 3 हैं, तो इफ़ यू पुट 4 ओवर है, क्योंकि आपको हर चीज़ एक ही है, यहाँ पर 4 रखेंगे तो यहाँ 2 लगा दीजिए तो ये 4 से बैलेंस हो जाए. अब ये 4 है तो ये भी 4 आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. ठीक है, अब आपके पास ये आउटकम होगी. अब आपके पास रिजल्ट क्या हुआ, रिजल्ट आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट है. कैथोड पे कौन बना, एनोड पे कौन बना, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. ठीक है, सो द पॉइंट इज दैट कैथोड में हाइड्रोजन गैस
रिलीज हुई, कितना वॉल्यूम ये भी याद रखने वाली बात है, 2 वॉल्यूम। एंड एनोड में ऑक्सीजन गैस 1 वॉल्यूम, राइट? दीज थिंग्स यू हैव टू कीप इट इन माइंड। सो देर इज़ नो इफ एंड बट। नाउ आई वॉज टेलिंग यू, नाउ दिस पोर्शन इज़ कम्प्लीटेड एंड आई जस्ट वॉन्ट टू टेल यू अबाउट द फ्यू थिंग्स जो आप हमेशा याद कर लेना। अगर आप कभी भी देखो, जैसे हमें ना ये सब ये देख रहे थे, ये हमें ऐसे मिल रही हैं चीज़ें, आयंस जो मिल रहे हैं, इसको हम बता दें। अगर नोट कर लो, Cl आयंस अगर होता है तो Cl2 गैस बनेगी। इफ़ Br आयन इज बीन यू आर सीइंग तो Br2 बनेगा आपका, ब्रोमीन वेपर्स बनेंगे, ठीक है। अगर आपको I माइनस दिखे तो I2, बहुत मैं इसीलिए बता रही हूँ ताकि आपको है ना थोड़ा सा पॉसिबिलिटी हो जाए कि आप याद कर लें। अगर आपको ये दिखेगा तो H2 गैस बनेगी, ये रहेगा तो वाटर एंड O2। ये एक थोड़ा सा नोट है जो आपको हेल्प करेगा कि आप भूलोगे नहीं कि कौन सी गैस कब क्या बनेगी। बैलेंसिंग आप कर लोगे जैसा रिएक्शन होगा, लेकिन ये आप ध्यान रखिए कि इस तरह के आयंस हैं तो इस तरह की गैसेस। फिर मैं एक बात बने, एनोड हो या कैथोड हो, माइग्रेशन सारे आयंस के होते हैं। अगर सपोज करो एक कंटेनर है, ठीक है, हम एक पॉजिटिव वाला देख रहे हैं, यहाँ पे H प्लस भी है, यहाँ पर आपका सपोज करो Na प्लस भी है, यहाँ पे आपका K प्लस भी है, ठीक है। तो ये सब हैं आपके, कैल्शियम भी दिया रखा है, ठीक है, और यहाँ पे आपके एनोड लगा हुआ है, कैथोड लगा हुआ है, ठीक। चलो एक जनरल सा बना लेते हैं, मैं ज़्यादा नहीं बना रही हूँ, कुछ और नहीं कर रही हूँ, ठीक है। तो ये आपको मालूम है कैथोड है आपका, ये एनोड है ना, तो ये सब पॉजिटिव है, तो ये सब माइग्रेशन तो सब नेगेटिव के पास जाएंगे ना, याद रखना ऑपोजिट अट्रैक्ट्स टू ईच अदर, पॉजिटिव है सबके सब कैथोड के पास जाएंगे, जाना तो सभी को है। माइग्रेशन या माइग्रेट सब होते हैं, माइग्रेट ऑल आयंस, सारे आयंस जो हैं वो माइग्रेट करते हैं, लेकिन डिस्चार्ज जो होता है इट इज़ बेस्ड ऑन इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। ये रूल थोड़ा सा आप रट लीजिए, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बेसिकली लोएस्ट पोजीशन, ठीक है, ये आपको आसान रहेगा ये पूरी इलेक्ट्रोलिसिस को समझने में। माइग्रेशन सारे आयंस का होता है लेकिन डिस्चार्ज जो छोटा होगा, अब इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में आप देखेंगे तो H आयंस छोटा है, यानी एनोड के पास जो कैथोड है उसके पास कौन जाएगा, H प्लस आयंस जाएंगे, जैसे ही जाएंगे ये आपका न्यूट्रल एटम में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी, ये रूल होता है इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रोलिसिस का। और जब भी ये जाएगा, देखो ये नेगेटिव पॉजिटिव है, नेगेटिव के पास जाएगा, इन सब सबके सब जाना सभी को है, लेकिन इस पे डिस्चार्ज सिर्फ H प्लस होगा क्योंकि वो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में लोएस्ट पोजीशन पे होगा इसीलिए। और जैसे ही यहाँ पहुँचेगा ये क्या करेगा, इससे जो साइन लगा होता है ये भी याद रखने वाली, प्लस है तो उतने ही इलेक्ट्रॉन्स आप ऐड कर दीजिए, अगर ये माइनस हो जाए तो उतने इलेक्ट्रॉन आप माइनस कर दीजिए। ये रूल है थोड़ा छोटा छोटा, आप याद कर लीजिए तो आपको एक ईजिली कंडीशन हो जाएगी आयन से कैसे न्यूट्रल एटम्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। आई थिंक द बेस आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन यू, नॉट टिल नाउ वी आर सीइंग द एग्जांपल्स ऑफ द इलेक्ट्रोड्स विच आर इनर्ट इन नेचर। हमने नेचर ऑफ इलेक्ट्रोड्स पढ़े थे ना, तो अभी तक जितने भी हमने एग्जाम्पल पढ़े वो सारे एग्जाम्पल्स किस कंडीशन के थे, इनर्ट इलेक्ट्रॉन्स। लेकिन आगे की वीडियो में हम पढ़ेंगे कि जो इलेक्ट्रोड्स आप यूज़ करोगे वो एक्टिव इलेक्ट्रोड्स के यूज़ करोगे। सो दिस इज़ देयर इन योर कोर्स, प्लीज़ लर्न इट, गो फॉर अ डिटेल पॉइंट। रीजनिंग के क्वेश्चन जो बनते हैं वो नेक्स्ट पेज में दिया रखा होगा आपकी बुक्स में, सो दैट पेजेस ऑल्सो प्लीज़ गो फॉर इट, देर आर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हिडन इन देम, सो दैट इट बिकम ईजी फॉर यू ऑल टू अंडरस्टैंड दिस थिंग। आई थिंक दिस इज कॉन्सेप्ट इज ईजी टू यू। डायग्राम का केस देखो कभी बनाने को नहीं आता है, रेयर ऑफ द रेयर केस कभी आ गया तो कभी नहीं आएगा। डायग्राम्स जो हैं वो बन के आते हैं, और या फिर हेडिंग लिखी होती है कि क्वेश्चंस रिलेटेड टू इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ एसिडिफाइड वाटर या सो एंड सो, जो भी हो, तो ये चीज़ें उस पर आपके आते हैं। लेकिन जो पोर्शंस हैं जो हमने सारा डिस्कस करा है, हमने आपको पूरा बेस समझाया है, ये आपको बिल्कुल क्लियर आना चाहिए।